दोस्तों ये अर्टिगा है, मारुति की अर्टिगा और ये एक्सीडेंट होके आई थी जिसका आप जैसे देख रहे हो सामने का बम्पर खुला हुआ और ये फ्रंट सपोर्टर ये दबा हुआ है। तो वो सीधा हो जाएगा, उसको खोल के सीधा करने से हो जाएगा और लाइट वाइट सारा कुछ खुला हुआ है, इसलिए कि इसका डेंटिंग काम चल रहा था और डेंटिंग भी इसका कंप्लीट हो गया लगभग। तो इसका लेफ्ट साइड का जो लाइट है ये नया लाइट डलेगा और ये फेंडर पूरा डैमेज था तो ये फेंडर न्यू डालना पड़ा। फेंडर ये लेफ्ट साइड का फेंडर हो गया और ये फ्रंट बम्पर, ये बम्पर बहुत तगड़ा से यहाँ पे फट गया, देख सकते हो। ये पूरा बस फोगलिम का वो सही लग रहा है कवर थोड़ा, और ये राइट साइड का ये सही लग रहा है और ग्रिल भी जो अपर ग्रिल और जो नीचे का है मिडिल वो भी ग्रिल सही लग रहा है। सो अब कलर होने के बाद ये सारा कुछ उसमें फिट होगा। और ये डोर में डेंट था जो आप देख रहे हो यहाँ कांच मिरर का जस्ट नीचे में, ये पूरा लंबा सा दबा हुआ था और नीचे भी था पूरा ये सब दबा हुआ और ये लाइन भी पूरा दबा हुआ था। मतलब ये डोर पूरा का पूरा डेंट था, पूरा तगड़ा डैमेज था। जैसे यहाँ पे भी फाइल वेल लगा है तो ये सब डेंट होके सही हो गया। सेकंड डोर का भी कंडीशन ये है कि नीचे का लाइन ये भी दब गया था और बाकी बीच में फ्रेश है, कुछ वैसा नहीं लग रहा है। तो ये दोनों डोर कलर होगा, शायद ये डोर टचअप भी हो सकता है। एक बार इसको चेक करेंगे फाइनल, वैसा लगे तो इसको पूरा कलर करेंगे, नहीं तो फिर टचअप देंगे। और बाकी ये डोर ऐसे पूरा कलर होगा, ये फेंडर भी कलर होगा और सामने का जो बम्पर है न्यू बम्पर है वो भी कलर होगा। सो अब ये डेंट होके हमारे पास आ गई है पेंटिंग साइड में और इसको अब रेडी करेंगे। देख सकते हो अंदर का पूरा सारा कुछ खुला हुआ है, तो ये सब पेंट होने के बाद फिट होगा। तो अब इसको जल्दी से रेडी करेंगे और रेडी करने के बाद फिर आप लास्ट तक देखना इसका कंप्लीट फाइनल कैसा कलर होता है। सो
को लग रहा है लाइट हो गई है कि नहीं? हैं? बोल रहा हूँ कि एक बार घूम के देख लो।